कि हमारे भाई हैं जिनके घर डूब गए या जिनका जानवर आए हैं, इसमें हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ है। कुरान मजीद दसदा है कि जैसे तुसी हो वैसे ही तुहाडे ते असलाब ते नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ या सब कुछ ही ने, ठीक है ना जी। लेकिन ये कि अपने आप ਨੂੰ ठीक करांगे तो सारा कुछ ठीक होएगा ना। आ सूट पानी वास्ते लै गए गिफ्ट करना? नहीं नहीं ये तो बाकी अब इमरान खान ये वो ये इधर नहीं चलाएं, नहीं इसमें ना आए। अच्छा तो बड़ा तुम कहते हो। अच्छा अपना तौबा करें और जो इसमें रोल गया उसके लिए दुआ करें। बस मेन बात यहाँ पे छोड़ दाल माल ये इधर नहीं। हम पानी देखने आए हैं रावी का। पानी देखने? आप भी पानी देखने? जंग से नहीं डरते तो पानी से क्या डरेंगे। इन्हों के घर भी पानी नहीं आ रहा, हम दरिया से बाल्टी में पानी लेने आए हैं।